हेलो फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को एक और नई जानकारी देने वाली हूँ, जो कि है खांसी की समस्या के लिए। जी हाँ दोस्तों, यदि आपको खांसी आती है तो आप इसके लिए जीरा यानी क्यूमिन का उपयोग कर सकते हैं। क्यूमिन खांसी की समस्या में बहुत ही लाभदायक होता है। आपको जीरा जो है उसका प्रयोग किस तरह से करना है कि 1 चम्मच जीरा और 1 चम्मच सौंफ पीसकर आधा चम्मच शहद में मिलाकर खाएं, तो इससे खांसी ठीक हो जाती है। ऐसी 3 खुराक आप दिन में ज़रूर लें। तो दोस्तों, यह थी छोटी सी जानकारी। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए, ताकि इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुँच सके।